हेलो गाइज, अस्सलाम वालेकुम, जय श्री राम। तो देखिए गाइज, हमारे दुकान पे यह फ्रिज है, इसका ढक्कन नहीं लग रहा था। तो ये हमारे सैफ भाई हैं जो ढक्कन लगाने में एक्सपर्ट है। यह रबड़ उतर गई थी इसकी, जो बिल्कुल अच्छे तरीके से लगाते हैं रबड़। और हमारे दुकान पे हर प्रकार का एसी, फ्रिज, पैनल एसी, डक्टेबल एसी, चिलर का काम होता है। और हमारे ये जुझारू हेल्पर है, ये कुछ भी काम हो, मिनटों का काम सेकंडों में कर देते हैं गाइज। और हमारे यहाँ दुकान में बिल्कुल तसल्ली पूर्वक काम होता है।